हेलो दोस्तों, तो जैसा कि देख सकते हो आज का जो पीसी बिल्ड है वो बहुत कम बजट में पीसी बिल्ड है। और ये पीसी बिल्ड किसका है वो मैं आपको वीडियो में अभी आगे बताऊंगा। और किसी भी भाई को अगर पीसी बाय करना है तो स्क्रीन पे जो नंबर आ रहा है उस पर हमें कांटेक्ट करें, नीचे हमारा एड्रेस दिया है उस पर हमें शॉप पे विजिट कर सकते हैं। तो जो इसमें मैंने प्रोसेसर यूज़ करा है दोस्तों, इसमें मैंने राइजन 3 3200G प्रोसेसर यूज़ करा है। जैसे देख सकते हो मैं अभी लगा रहा हूँ पीसी कंपोनेंट को, प्रोसेसर को उसके प्रोसेसर के सॉकेट में। और दोस्तों एक चीज़ और मैं बताना चाह रहा था कि आप सब वीडियो देख लेते हो पर वीडियो को लाइक शेयर कमेंट नहीं करते, तो प्लीज़ सपोर्ट चाहिए मुझे आप सबका कि मैं भी आगे कुछ अपने चैनल पर बड़ा सा काम कर सकूं। बहुत बड़े लेवल पे काम करना चाहता हूं मैं यूट्यूब चैनल पे, तो प्लीज़ सपोर्ट करिए मुझे दोस्तों कि जो मैं एक यूट्यूबर अच्छा खासा बन सकूं। आप सबका सपोर्ट चाहिए मुझे। सो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब। तो अब हम इसमें पहले इसके दोनों पेज खोल के, चारों पेज होते हैं इसके हटा के, अब हम इसमें फ़ैन लगाएंगे। फ़ैन भी इसके साथ ही आया हुआ है सीपीयू के। देखिए दोस्तों ये रहा इसका फ़ैन। अब हम इसके फ़ैन को लगा देते हैं। फ़ैन भी ज़रूरी है, इसमें पेस्ट पहले से अप्लाई होता है, पेस्ट लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये अब हमारा फ़ैन लग गया है।
तो जैसे कि देख सकते हो दोस्तों, पीसी हो चुका है कंप्लीट। देखिए इसमें आरजीबी लाइट आ रही है इसमें फ्रंट पे, एक स्टिक सामने है और एक एक साइड में है। अब इसमें हम करते हैं विंडो इंस्टॉल। इसमें जो विंडो डाल रहे हैं हम 11 डाल रहे हैं। हाँ, मैं आपको इसमें रैम के बारे में बताना भूल गया था दोस्तों बीच में। इसमें जो रैम लगाई है मैंने 8 GB रैम सिंगल स्टिक लगाई है इसमें मैंने रैम। हाँ, 3200 मेगाहर्ट्ज़ की रैम लगाई है मैंने इसमें 8 GB की। और ये जो पीसी बिल्ड है ये हमारे एक सब्सक्राइबर का है जो पूना के रहने वाले हैं, नाम भाई का अमित है। तो थैंक यू अमित भाई, हमसे आपने विश्वास करा हम पे और आपने हमें पीसी का ऑर्डर दिया है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, ऐसे हम इस पर सपोर्ट बनाए रखिए। और आगे भी अगर किसी भाई को ऐसे पीसी भाई करना हो तो आपको मैंने बता ही दिया था, स्क्रीन पे जो नंबर आ रहा है आप उससे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हम आपका पीसी बिल्ड कर देंगे। तो देखिए जैसे कि विंडो की प्रोसेसिंग चालू हो चुकी है दोस्तों, अभी विंडो ब्लैक आ रही है। अब इसके अंदर आगे विंडो का प्रोसेस मैं आपको दिखाता हूँ। अब ये विंडो का ऑप्शन चालू है।